काफ़ी कंफर्टेबल है, ऐसे करके लोग यूजुअली इसका इस्तेमाल करते हैं जितने भी ट्रैवल लोग हैं। आप देख सकते हो कैसे इन्होंने डेकोरेट किया अपने आप को। Their hairstyle here, right. And then they put a lot of necklaces right, here. Right. Local bar. Yes, we say in Hindi, theka. Theka. Nice. So, yeah. Theka. अलग-अलग tribes के अलग-अलग तरीके हैं सुंदर दिखने के। कोई सर में ताज लगा के घूम रहा है, तो कोई सर पे मिट्टी लगा रहा है, but ये हम लोग फिलहाल एक बन्ना ट्राइब के पास आए हैं और हर एक बन्ना ट्राइब के हाथ में आपको ये मिलेगा। सो दे मेक इट विथ हैंड, एवरीवन मेक इट देमसेल्फ। यस, ऑलराइट। तो ये वो लोग वुड, सो सबके हाथ में आपको ये मिलेगा। तो इसको बैठने के लिए और ऑल्सो एज ए पिल्लो यूज़ करते हैं वो लोग जब भी रेस्ट करने के लिए। तो ये काफ़ी यूनिक लगा मेरे को, सारों के हाथ में मैं देख रहा हूँ ये सारे लेके घूम रहे हैं। So they take it all the time and they travel like this. Yes, during when they go for the marketing and when they go for meeting people in the villages, so everybody can carry this small chair. So when they get tired, yes, during by the working times, so yeah, they can take a seat. Can I? How can I sit yeah, here? Yeah, sure. You can just take a seat. Maybe like go this. Okay, I'll just try. Please. No. Wow. Look. Oh wow. Man, it is comfortable, man. ये काफ़ी comfortable है, ऐसे करके लोग usually इसका इस्तेमाल करते हैं जितने भी travel लोग हैं। And they also use this as a pillow? Yes. For resting? Night time, yes. Right. तो गाइस यहाँ पे हम लोग कैयाफा विलेज के पास आए हैं जहाँ पर अलग अलग ट्राइब्स आपको मिल जाएंगे। आरी, बन्ना, what were the tribes you were talking about? आरी? अमाई. Yeah, what are the tribes which we can find here? बन्ना? अमाई. अमाई? अमाई. It's my. Okay. अमाई, आरी. Okay. बन्ना. Okay. Yes, sometimes the hammer will come. All right. Yeah. All right, so these are the tribes which are found in this market. All right. All right. Because it's a weekly market. Yes. And then the tribal people who are living nearby the Kayafa, so they will come for the market. So Kayafa is a has some meaning or it's just a name? Red soil. Red soil. Kayafa okay. is a red soil. All right. So all right. That is the meaning of where the people used to. That's the red clay whom used. Right. For right. a decoration. Right. इसके हाथ में ये दिख रहा है। चलाम नो। तो सबके हाथ में आपको वो जो रेस्ट करने का जो ये लोग लकड़ी का बनाते हैं सारे लेके वो घूमते हैं। और अगर किसी को रेस्ट करना हो तो उसी को फिर सर के नीचे लगा के रेस्ट कर लेंगे, या फिर किसी को बैठना होगा तो वही उसी का इस्तेमाल करके वो बैठ जाएंगे वहीं पे। ये काफ़ी बढ़िया लगा, मैंने इनके बारे में बताया नहीं। सो आई जस्ट वांटेड टू इंट्रोड्यूस यू इन माय वीडियो। सो ही इज़ मामू एंड ही इज़ अ लोकल गाइड फॉर मी हियर इन जिनका इसके पहले जो मैं जिनके साथ में मूर्सी गया था वो भी इनके ही टीम के मेम्बर हैं। सो आई एम जस्ट टेलिंग दैट द वन आई मेट फॉर द मूर्सी इज़ फ्रॉम द सेम टीम। Yeah. तो यहाँ पे फिलहाल हम लोग एक लोकल मार्केट में आए हैं। कैमरा वेका। दिस इज अ प्लेस वेयर द यूजुअली ड्रिंक अ लोकल बियर। ऑलराइट। तो यहाँ पे एक देसी देसी ठेका जैसा कुछ है। मैं कमरा खड़ा हो जाता हूँ।
after the market. So this is the place where they have local beer. Local beer. Drinking so, local so, beer. So they make the beer by themselves? Yes, which made by the sorghum. So, so people after the market, yeah. So there are people who are appointed each other. Yes. So they will come and have enjoy together right. in the local bar. Yes, we say in Hindi, theka. Theka. Nice. So yeah. Theka. Ayata. Photo da sada. Photo da sada. Photo kalabe. Kala si. Kala. Yeah, these young boys yeah. who are not married yet. Kama okay. Ayata. The way he decorated himself is he's coming. Yeah, you can continue. This is the guy who is not married yet. And how see, how can I differentiate whether the way of decorations himself? All right. Necklaces, and he can put different kinds of necklace, some plastics, and this is toothbrush sticks. And if he is married, then what will be the difference? They don't usually put quite a lot of jewelry because they are already married. All right. So you can see the other one. Yeah. Most so आप देख सकते हो कैसे इन्होंने decorate किया अपने आप. They shave their hairstyle here, right. and then they put a lot of necklaces. Right. Here. The way of decoration is different. You see. The girls and the boys yeah. are very different each other. Right. Once you get married, you don't used to put. Yeah, because you're already married. Yes, you don't have to attract anymore. And then. Right. This also happens with the tribal boys. With the tribal, yes. Yeah. Can you explain about the clay? What kind of clay the girl is putting? Clay. Yeah. Like soil. So they put soil in their head? Yes. All right. तो यहाँ पे जो बन्ना ट्राइब है वो लोग सर पे क्ले लगाते हैं और उसको वो लगा के छोड़ देते हैं और फॉर एग्जांपल अगर कोई सेरेमनी होती है जैसे फॉर एग्जांपल बुल जंपिंग जाना होता है अगर बुल जंपिंग जाना होगा या फिर अगर कोई मार्केट विजिट करना होगा तब वो लोग वो क्ले को निकाल के सो दे रिमूव द क्ले देन अगेन दे पुट इट They put it a new one. All right. Mix it with butter, water, and there's incense for right. to give them a good smell. And this also because they want to look beautiful. Yes. Okay. For the decorations. Okay. तो अलग अलग tribes के अलग अलग तरीके हैं सुंदर दिखने के कोई सर में ताज लगा के घूम रहा है तो कोई सर पे मिट्टी लगा रहा है but थोड़ी सी अजीब है हमारी दुनिया के लिए बट ऐसा है यहाँ पे ज़िंदगी जी रहे हैं यहाँ पे लोग ऐसा तो ये बता रहे हैं अगर कोई ट्राइब यहाँ पे जो बन्ना ट्राइब है वो अगर सर पे फेदर लगा के घूम रहे हैं इसका मतलब उन्होंने या तो किसी का शिकार किया हुआ है और या फिर ये एक्चुअली बताना चाहते हैं कि कितने पावरफुल है वो आप यहाँ देख सकते हो तो इनके सर पे आप लोग फेदर देख सकते हो दैट मींस दैट दे हैव दे वांट टू किलर ऑफ बिग एनिमल किलर ऑफ बिग एनिमल और इट्स मेट टू बी दे आर अ वॉरियर ऑलराइट ये देखो आप लोग ये शायद हमर ट्राइब This is like Hamar tribe usually. The Hamar and the Banna, yeah. most of the tribes they use, those are the beans. This one? Yes. Alright. What happened with that? The one they decorate the dressing styles. Right. With that, skin? Right? Yes. This. I'm my Mimi. Kita masih mau lagi ya,
आप सबके यहाँ पे सर का कलर देख सकते हो, सभी ने यहाँ पे क्ले लगाया हुआ है सर पे। जिनके सर ब्राउन है उन्होंने मिट्टी और क्ले लगाया हुआ है। वेरी गुड। तो यहाँ पे ये सब्जी मंडी लगी है। कुछ आज प्राइसेस फॉर द पोटैटोज एंड टमाटर्स? 10 beer for potatoes, right? Yes, this is tembo. Achha. But tomato is selling per kilo. Kilos is 40 beer. 40 beer का टमाटर बिक रहा है यहाँ पे। 40 beer का मतलब अराउंड कुछ 50 रुपये तक इंडियन रुपीस। तो कुछ इंडिया जैसा ही प्राइस है सब्जियों का। एंड प्याज कुछ था 20 beer का मतलब अराउंड कुछ 25-30 रुपये तक किलो। तो शायद ठीक ही है, यहाँ पे थोड़ा महंगा ही लग रहा है मेरे, क्योंकि ये तो विलेज है, यहाँ पे सस्ता होना चाहिए। बट यहाँ पे फार्मिंग बहुत ज़्यादा होती है गाइस। यहाँ पे मैक्सिमम जितने भी लोग होते हैं वो डिपेंडेंट फार्मिंग पे ही है। यहाँ पे जितने भी ट्राइबल लोग हैं वो बोल सकते हो। यहाँ पे आप लोग को एक चीज़ आपको यहाँ पे जब भी यहाँ पे जब आप ट्राइबल एरियाज़ में आते हो आपको एक चीज़ मेक श्योर करना पड़ता है कि आप यहाँ के लोगों का प्राइवेसी का रिस्पेक्ट करें। और ऐसे ही नॉर्मली फ़ोटोज़ यूजुअली खींचना सही नहीं रहता यहाँ पे। इसीलिए मैं जितने बार भी फ़ोटोज़ ले रहा हूँ यहाँ पे, मैं मेक श्योर कर रहा हूँ कि मैं उनसे परमिशन ले रहा हूँ पहले। अगर वो बोल रहे हैं हाँ फ़ोटो लो या फिर वीडियो लो, तभी मैं वीडियो ले रहा हूँ। और ऐसे छुप छुप के फ़ोटो लेना यहाँ पे बिल्कुल भी कूल नहीं है। अगर उनको गुस्सा आ गया तो वो फिर वायलेंट भी हो सकते हैं। तो इसीलिए ये मेक श्योर करना पड़ता है यहाँ पे कि आप फ़ोटो या फिर वीडियो ले रहे हो तो या तो परमिशन लेके लो, या फिर शायद अगर कुछ चार्ज कर रहे हो तो उनको पैसे दे के फिर फ़ोटो वगैरह ले सकते हो।